मजदूर आस्ता आस्ता लोग उनको इकट्ठा करना शुरू 100% हमने 2009 में यूनियन से स्टेट के वेजेस मिलते थे तो मजदूर आज का जो कन्वेंशन है हमारा CWFI कंस्ट्रक्शन वर्कर्स फेडरेशन ऑफ इंडिया, जो मज़दूर अनऑर्गेनाइज वर्कर्स जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर जो काम करता है उसकी हालात जो है, जैसे जो BRO बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो CPL वर्कर है, ये बहुत ज़्यादा तादाद के साथ हमारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ा हुआ है। इनके ऊपर आज़ादी के 70 साल बाद भी आज भी इनके ऊपर कोई भी कानून जो है लागू नहीं होता है। जो BRO मैनेजमेंट है वो इनका इस तरीके से एक्सप्लॉयटेशन शोषण कर रहा है कि हायर एंड फायर, कि जब चाहे मजदूर को रखा और जब चाहे निकाल दिया। कोई ESI बेनिफिट नहीं है, कोई प्रोविडेंट बेनिफिट नहीं है, कोई कैजुअल लीव का बेनिफिट नहीं है, कोई संडे जो मज़दूरों ने जो संडे ब्रेक जो पेड संडे था उसको लिया था, लड़ करके लिया था। आज इस मैनेजमेंट ने जो वीकली ऑफ होता है, पेड वीकली ऑफ, उसका भी कटौती कर दिया गया, वो संडे भी काट लिया गया। हफ्ते की जो मज़दूर की मजदूरी है वो एक दिन का जो रेस्ट मिलता है उसको वो भी नहीं दे रहा है। तो इससे साबित होता है कि जो BRO के अंदर एक सेंटर गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन होने के नाते और उसके अंदर जो मज़दूर काम कर रहा है वो एक बंधुआ मजदूर की तरह उससे काम जो है वो लिया जा रहा है। वो आज भी आज़ादी के 70 साल बाद भी वो एक बंधुआ की ज़िंदगी जीने पर मजबूर है। डिमांड्स और हमारी जो डिमांड्स है कि इन मज़दूरों को जो इनका एक रिक्रूटमेंट पॉलिसी जो 93 में बनी थी इनके लिए, उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो इनको इम्प्लीमेंट किया जाए और इनकी सोशल सिक्योरिटी जो है, जो सेफ्टी मेजर है वो प्रॉपर चैनल पे इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। इनको सुरक्षा तंत्र का पूरा वो मिलना चाहिए।